Hello everyone. A very warm welcome from Srimati KG Shah, Department of Computer Applications, to our webinar titled Career Guidance in Technology. We all are aware of the huge changes taking place in the academics, and being prepared for the same is absolutely the need of the hour. In order to help students make a proper decision, we have scheduled this webinar, which I'm sure will help you all to make an informed choice. Today, as a resource person, we have a very dynamic speaker with us today who has been working tirelessly for the students' well-being. Our speaker for the day is Ms. Neetu Singhi. She has had over 15 years of experience in the transformation of individuals for developing a successful career journey by imparting effective knowledge, supporting and assisting them in their aspirations. She has been instrumental in enhancing the scholastic environment by creating unique learning methodologies both in the classroom, aided and digital. She has led and actively participated in elevating the NAAC grade to current A+ from B in 2010, and we have a CGP of 3.69 out of 4. Ms. Neetu is proficient in supporting executive boards and maximizing stakeholders' value. She possesses a passionate drive towards measurable and solution-oriented approach, ability to design robust structures to work processes in an unstructured environment. Her academic accomplishments include, in 2021, she received her MPhil degree with a first class, and her dissertation was on MCA syllabus and industry perspective. She has her master's in computers in 2006, and in 2004, Bachelor's in Computer Applications. Ms. Neetu has been a recipient of several awards, both in academics and otherwise. Like, she has won the first prize in NCQM BQuit presentation at the national level for the paper title Enhancing Employability Skills 2012-13, and first prize for national level research conference on excellence through innovation at IIBM Sanpara. She's also been a recipient of the Joyful Educator Award, Center for Assessments for Excellence Annual Global Awards 2023. Apart from this, she has been a recipient of Niyukti Acharya Award, which was at an All India level for Best Training and Placements Officer 2021, offered by Bharat Education Excellence Award. She's also received the prestigious Mentor Power Excellence Award at the second Globe Pride Women's National Award in 2020. Best Leader in Skill Development and Employability Enrichment Initiatives 2019 by Lifestar Global Welfare Foundation. Apart from academics, she was also India's first runner-up in 2021 and India's Best Supermodel 2020. Ms. Neetu has presented and authored more than 10 papers at both national and intercollegiate levels. Since 2007, she has been a head training and placement officer at Dr. BMN College. As the head of training and placements, she has been leading as a nodal in charge position, and some of her key responsibilities and achievements include building, designing, and deploying of various upskilling and overall deployment development programs to address the needs of the corporate, leading the industry academia engagement, and assisting the employers to identify the right fitment, leading an active contributor in the publication of periodic newsletters, handouts, academic brochures, public announcements. I'm sure her session is going to be very, very helpful to all of you. And a very warm welcome to Ms. Neetu Singhi. Over to you, Ms. Neetu. Yeah. Thank you so much, Melina, for that introduction. It was very long. Thank you very much. Okay, so without wasting any further time, I think we will directly switch on to the presentation. I'll just share my screen. Okay. Now, I just wanted to, before starting with the presentation, I want to understand from the students who have joined in. First of all, thank you very much for joining in. And so there are just two questions that I wanted to ask you. Please put it in the chat box. One is,
Do you want me to speak in Hindi or in English? What would be comfortable? That you put it in the chat box, everyone. Okay. Both. Okay. I guess you would like to have it in both the languages. Okay. ठीक है. The other question that I wanted to ask was, see, we are going to discuss about three courses, undergraduate courses, BSc IT, BSc Computer Science, and BCA. So from the, I just wanted to understand from people who've joined that which course are you little bit inclined towards, interested, little bit interested, confusion है दिमाग में, लेकिन फिर भी कौन सा ऐसा कोर्स है जिसमें आप You are a little bit interested in. Put it in the chat box. Okay. ओके okay. ऑलराइट देन लेट्स स्टार्ट विद द प्रेजेंटेशन. माय नेम इज नीतू. आई एम एन इंटरनेशनल करियर काउंसलर वर्किंग एज एन असिस्टेंट प्रोफेसर एंड ऑल्सो अ प्लेसमेंट हेड. एंड आई विल बी टेकिंग यू थ्रू दिस प्रेजेंटेशन ट्राइंग टू सॉल्व योर डाउट्स पर्टेनिंग टू दीज थ्री कोर्सेस. Everyone can hear me properly? Am I audible? Yes, ma'am. Okay, so now throughout the presentation, I will be touching upon these topics. Jaise ki, first I will start with sharing the current status of technology in globally as well as in India. Then I'll be talking about these three important courses, undergraduate courses. And then a little bit of information about AICTE and the entrance exams. Okay. Okay. See, technology overall globally has been growing massively. Okay, that in the last 10 years, the technologically the revenue that is generated with touched $100 billion in the last 10 years, जो पिछले 30 years में कभी हुआ नहीं, वो हमने last 10 years में किया है. Okay, it has the IT sector has contributed 9% to the national GDP. Okay. It has, like I mentioned, it has added $100 billion. Okay, the IT sector has even added 4.5 lakh freshers, in the job pool. Okay, this happened in the last financial year, and out of these 4.5 lakh freshers, 2 lakh were women. So making IT the largest sector for women to get employed into. Okay, and in India, the situation is all the more beneficial, productive, because with all the government initiatives that is going on Digital India and all of that, a lot of entrepreneurship, it's very, very favorable. Okay, the Indian tech industry has experienced more rapid growth in terms of revenue than globally the sector has produced. So India ने globally से ज्यादा revenue generate किया है टेक इंडस्ट्री में. ओके, एंड इट इज बीन प्रोजेक्टेड, एंड दीज ऑल आर फ्रॉम द रिपोर्ट्स ऑफ नैसकॉम. सो इट हैज बीन प्रोजेक्टेड दैट बाय 2026 द आईटी इंडस्ट्री इज गोइंग टू टच $350 बिलियन. एंड सो विद $350 बिलियन यू कैन इमेजिन द नंबर ऑफ जॉब अपॉर्चुनिटीज दैट आर गोइंग टू बी क्रिएटेड इन दिस पर्टिकुलर सेक्टर. Okay, so by now I am sure
यू मस्ट बी फीलिंग लिटिल रिलीव्ड कि हमने जो टेक्नोलॉजी में रहने का जो डिसीजन लिया है, टेक्नोलॉजी में करियर बनाने का जो डिसीजन लिया है वो सही है, इट्स इन द राइट डायरेक्शन. एंड इवन आई सेकेंड दैट दैट इट्स डेफिनेटली इन द राइट डायरेक्शन बिकॉज देर इज लॉट ऑफ स्कोप इन टेक्नोलॉजी नाउ फॉर द नेक्स्ट 20-25 years. ओके, सो नाउ एज आई सेड अर्लियर दैट आई विल बी टॉकिंग अबाउट दीज थ्री अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम. सो वी विल स्टार्ट विद BSc IT. ओके, BSc IT विच इज इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी. द एलिजिबिलिटी फॉर BSc IT इज स्टूडेंट 12th स्टैंडर्ड पास होना चाहिए और उस 12th में, मतलब 12th स्टैंडर्ड विथ मैथ्स एंड स्टेटिस्टिक्स कंपल्सरी सब्जेक्ट होगा. और ओपन कैटेगरी का मिनिमम परसेंटेज इज 45%, रिजर्व कैटेगरी का इट इज 40%. अगर आपने 10th के बाद 3 साल का डिप्लोमा किया है, ठीक है, SSC के बाद में 3 साल का डिप्लोमा किया है, तो वो डिप्लोमा पहले तो रिकॉग्नाइज होना चाहिए. और ओपन कैटेगरी 45%, रिजर्व कैटेगरी 40%, अगर आप ये परसेंटेज मीट करते हो तो आपको डायरेक्टली सेकेंड ईयर इन BSc IT में एडमिशन मिलेगा. सो दैट इज अबाउट एलिजिबिलिटी. नाउ वी विल सी व्हाट आर दी सब्जेक्ट्स दैट आर ऑफर्ड. नाउ सी, व्हाइल आई वाज प्रिपेयरिंग दिस प्रेजेंटेशन, आई हैड रेफर्ड टू मुंबई एंड SNDT यूनिवर्सिटीज सिलेबस फॉर ऑल दीज कोर्सेज. आई हैव टेकन कॉमन फ्रॉम दीज यूनिवर्सिटीज. ओके, इन मुंबई देर आर टू मेजर बिग यूनिवर्सिटीज विच आर फंक्शनल, एक मुंबई यूनिवर्सिटी और एक SNDT यूनिवर्सिटी. तो BSc IT में जो सब्जेक्ट्स हैं, इफ यू सी द मेन सब्जेक्ट्स ऑफर्ड आर डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स, ऑपरेटिंग सिस्टम्स, माइक्रो प्रोसेसर्स, कंप्यूटर नेटवर्क्स, एम्बेडेड सिस्टम्स, ज्योग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम्स, कंप्यूटर सिक्योरिटी. ऑल दीज सब्जेक्ट्स दे प्राइमरीली कवर कोर कंसेप्चुअल नॉलेज, ठीक है, एंड दे आर मोर इंक्लाइंड टुवर्ड्स डेटाबेस, टुवर्ड्स नेटवर्किंग, है ना, टुवर्ड्स सिक्योरिटी. सो जो स्टूडेंट्स ऐसे जॉब प्रोफाइल प्रिफर करते हैं, जिनको डेटाबेस में जाना है, जिनको इंटरनेट टेक्नोलॉजी में जाना है, जिनको नेटवर्किंग में जाना है, यू नो सिस्टम एडमिनिस्ट्रेशन में जाना है, देन दे कैन ऑप्ट फॉर BSc IT एज दे आर कोर्स. बट दिस BSc IT इज लिट इंक्लाइंड टुवर्ड्स थियोरी मोर, कॉन्सेप्चुअल नॉलेज मोर देन एप्लीकेशन. ओके, नाउ सी, लाइक आई मेंशन इन द प्रीवियस स्लाइड, BSc IT इज मोर हार्डवेयर ओरिएंटेड, तो इसकी जॉब अपॉर्चुनिटीज भी जो है वो ज्यादा लोग प्रिफर करते हैं, यू नो टू हायर देम एज नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर्स, हार्डवेयर इंजीनियर, टेस्टर्स, डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर्स, नेटवर्क स्पेशलिस्ट. ये जॉब प्रोफाइल्स में ज्यादातर BSc IT के कैंडिडेट्स प्रेफर किए जाएंगे, जाते हैं. एंड द सैलरी रेंजेस फॉर अ BSc IT फ्रेशर फ्रॉम 2.5 लैक्स टू 4 लैक्स पर एनम. ओके, अप टिल नाउ इज इट ओके? माई इज इट ओके? मिलीना, जस्ट लेट मी नो व्हाट दे पुटिंग इन द चैट बॉक्स सो दैट. या श्योर वी विल टेक द क्वेश्चंस लेटर ऑन एट द एंड ऑफ द सेशन, बट आई होप माय वॉइस एंड ऑल इज क्लियर. कैसे तो ओके. सो नाउ वी आर डन विद BSc IT. हमने एलिजिबिलिटी समझ लिया, क्या सब्जेक्ट्स ऑफर करते हैं वो समझ लिया, उसमें करियर प्रॉस्पेक्ट्स क्या है, सैलरी क्या रेंज की है, वो सब समझ लिया. नाउ वी विल मूव टू BSc कंप्यूटर साइंस. अभी अगर आपको BSc कंप्यूटर साइंस करना है तो पहली बात तो आप साइंस स्टूडेंट होने चाहिए, ठीक है, और 12th स्टैंडर्ड में मैथ्स स्टेटिस्टिक्स कंपलसरी चाहिए. तो और इसमें ना एडमिशन, कंप्यूटर साइंस में एडमिशन प्रेफरेंस बेसिस पर, मेरिट बेसिस पर मिलेगा. और इन लोग का जो प्रेफरेंस है वो ये है कि पहले वो आप लोगों का 12th स्टैंडर्ड का परसेंटेज देखेंगे, उसके बाद आपका जो साइंस ग्रुप है यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, इसके परसेंटेज देखेंगे, और फिर आपको मैथ्स सब्जेक्ट में कितने मार्क्स मिले हैं वो देखेंगे. तो बेस्ड ऑन दिस मेरिट दी एडमिशन विल बी गिवन टू द स्टूडेंट. ओके, सो दैट्स दी एलिजिबिलिटी. 12th साइंस कंपल्सरी विथ मैथ्स एंड स्टैट्स एज अ सब्जेक्ट इज कंपल्सरी फॉर BSc कंप्यूटर साइंस.
अभी सी इट इज ऑल्सो एन अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम, ठीक है ना, 3 साल का इट इज. नाउ बीएससी कंप्यूटर साइंस अगेन इज मोर फोकस्ड ऑन कंसेप्चुअल नॉलेज, ठीक है. इट इज मोर बीएससी कंप्यूटर साइंस विल मेक श्योर दैट द फंडामेंटल्स यू नो ऑफ द सब्जेक्ट्स इज वेरी स्ट्रांग एंड द कॉन्सेप्ट्स आर रियली अंडरस्टूड बाय द स्टूडेंट्स. ओके, इट इज नॉट एप्लीकेशन ओरिएंटेड, इट इज थियोरिटिकल ओरिएंटेड, मेकिंग यू वेरी वेल वर्स्ड विद द फाउंडेशंस ऑफ द सब्जेक्ट कंसेप्शन. ओके, सो द प्राइमरी सब्जेक्ट्स दैट आर ऑफर्ड आर COA, विच इज कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन आर्किटेक्चर, कुछ प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस सिखाते हैं, डिस्क्रिप्टिव स्टेटिस्टिक्स, मैथमेटिक्स, इन सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ये नेटवर्क सिक्योरिटी, ये सारे सब्जेक्ट्स इसके की सब्जेक्ट्स हैं कंप्यूटर साइंस के. जो जॉब अपॉर्चुनिटीज है कंप्यूटर साइंस की वो भी अधिकतर हार्डवेयर और नेटवर्किंग फील्ड के लिए ही है. और मतलब आई कैन से दिस दैट इमीडिएटली आफ्टर बीएससी कंप्यूटर साइंस इफ यू फील दैट यू आर रेडी फॉर एम्प्लॉयमेंट एंड पीपल कॉर्पोरेट वर्ल्ड इज रेडी टू टेक यू, तो ऐसा नहीं होगा. बीएससी कंप्यूटर साइंस विल नॉट गेट अ जॉब वेरी इजीली कंपेयर टू द अदर कोर्सेज, बिकॉज दिस इज मोर कंसेप्चुअल. ये आपने थ्योरी पढ़ा है, इसके बाद आपको एप्लीकेशन पढ़ना पड़ेगा, ठीक है. और सो जॉब अपॉर्चुनिटीज फॉर बीएससी कंप्यूटर साइंस भी यही है, नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर, डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर, आईटी सपोर्ट, हार्डवेयर इंजीनियर, जो ज्यादा नेटवर्किंग और हार्डवेयर में जिसको अगर इंटरेस्ट है ये प्रोफाइल्स में, तो वो लोग बीएससी कंप्यूटर साइंस कर सकते हैं. इसकी एवरेज फ्रेशर को जो सैलरी मिलती है वो 2.2 लैक्स पर एनम. ऑलराइट, नाउ लेट्स टॉक अबाउट बीसीए, विच इज बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशंस. नाउ अगेन दिस इज एन अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम, 3 साल का, 4 साल का, अभी एनईपी के अंडर 4 साल का कर दिया गया है, लेकिन आपको एग्जिट पॉइंट हर हर जगह पे है. मतलब 1 साल करके भी आप एग्जिट ले सकते हो, 2 साल, 3 साल, 3 साल करके एग्जिट ले रहे हो तो आपको डिग्री मिलेगी, 4 साल करके एग्जिट ले रहे हो तो ऑनर्स प्रोग्राम होता है, राइट. सो अभी बीसीए का वैल्यू विल बी एज गुड एज अ बी, ओके, आफ्टर द एनईपी, बिकॉज दे हैव एडेड द फोर्थ ईयर, है ना. सो नाउ बीसीए आई वुड लाइक टू से दैट इट इज द एप्लीकेशन ऑफ बीएससी कंप्यूटर साइंस. तो आपने जो बीएससी कंप्यूटर साइंस में जो कॉन्सेप्ट पढ़े उसका एप्लीकेशन, अगर आप मतलब आप एप्लीकेशन जिसको बोलेंगे ना, वो बीसीए होगा, बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन, ठीक है. सी इट्स गोइंग टू बी अ प्रैक्टिकली प्रैक्टिकली ड्रिवन डिग्री, प्रैक्टिकली ड्रिवन कोर्स, जिसमें आपको हर तरीके की प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस, सी, सी प्लस प्लस, एडवांस सी, जावा, पाइथन, .NET, सी हैश, यू नो, वेब डेवलपमेंट के सारे जैसे PHP है, यू नो, ऑल दीज प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस दे विल टीच यू, आर प्रोग्रामिंग दे विल. द बीसीए ऑल्सो कवर्स सम पोर्शन ऑफ द सिलेबस ऑफ डिजाइनिंग, सो UI UX, ग्राफिक डिजाइनिंग, 3D एनिमेशन, VFX, ऑडियो वीडियो एडिटिंग, ये सब भी जिनको क्रिएटिव साइड में इंटरेस्ट है वो एलिमेंट भी इनके सिलेबस में डाला है. देन सॉफ्टवेयर बिना डेटाबेस के बनेगा नहीं, तो डेटाबेस भी सिखाएंगे. सॉफ्टवेयर बनते कैसे हैं तो उसका जो प्रोसीजरल सब्जेक्ट्स होते हैं वो भी सारे सिखाएंगे, जैसे सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग वगैरह है. और थोड़ा एलिमेंट इन लोगों ने नेटवर्किंग का भी डाला है, सो दैट बीइंग अ कंप्यूटर स्टूडेंट यू शुड नो व्हाट इज कनेक्शन, व्हाट इज नेटवर्किंग, यू नो, यू शुड नो ऑल दिस. सो लिटिल बिट ऑफ माइक्रो प्रोसेसर नेटवर्किंग दे हैव इंक्लूडेड अलॉन्ग विथ जो लेटेस्ट ट्रेंड्स चल रहे हैं ना, जिसको बोलते हैं ब्लॉकचेन, क्लाउड कंप्यूटिंग, यू नो, बिग डेटा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, IoT, ऑल दीज आर ऑल्सो इंक्लूडेड इन द सिलेबस बिकॉज दे आर ऑल एप्लीकेशन. ओके, नाउ वी विल अंडरस्टैंड दैट वॉट आर द स्किल्स दैट आर डेवलप्ड आफ्टर यू डू बीसीए. नाउ सी, वन थिंग आई वुड लाइक टू मेंशन हियर इज दैट बीसीए इज एन एप्लीकेशन ओरिएंटेड कोर्स, एंड बाय द टाइम द स्टूडेंट फिनिशेस बीसीए उस इतनी सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस सीख चुका होता है कि अगर जब उसको नया कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखने के लिए देते हैं ना, तो उसके लिए कोई चैलेंज की बात नहीं होती है, वो इजिली कर पाता है, बिकॉज दैट स्टूडेंट हैज ऑलरेडी स्टडीड सो मेनी एप्लीकेशन ड्यूरिंग द बीसीए कोर्स. सो फॉर द स्टूडेंट हुज डेवलप्ड, आई मीन हुज डन बीसीए, द स्किल्स दैट आर डेवलप्ड आर लिस्टेड ऑन द स्क्रीन, विच इज वेब डेवलपमेंट सीख लेते हैं, प्रोग्रामिंग, क्लाउड कंप्यूटिंग, डेटाबेस, नेटवर्किंग,
टेस्टिंग, डेवलपमेंट, मोबाइल एप्स, साइबर सिक्योरिटी, ये सारे डिजाइनिंग स्किल्स, ये सब स्किल्स डेवलप होती हैं अलोंग विद दिस. नाउ सी, जब आप लोग डिसीशन लोगे ना कि कौन से कॉलेज से आपको करना है BCA या कोई भी डिग्री, तो मेरा ये एडवाइस रहेगा आप लोगों को कि आप लोग ये देखिए कि सिर्फ सिलेबस, डोंट जस्ट लुक एट द सिलेबस सब्जेक्ट्स वाइज, ठीक है, लुक एट द करिकुलम, देयर इज अ डिफरेंस, राइट. करिकुलम में जस्ट हैव अ लुक दैट व्हाट इज द कॉलेज ऑफरिंग यू. आर दे टीचिंग यू एनी फॉरेन लैंग्वेज? व्हाट आर दे डूइंग फॉर योर होलिस्टिक डेवलपमेंट, फॉर योर हेल्थ, है ना, फॉर योर सॉफ्ट स्किल्स, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट लेते हैं कि नहीं लेते हैं, ये सब कुछ थोड़ा देख के फिर डिसीशन लेना कि कौन से कॉलेज में आपको एडमिशन चाहिए. ओके, सो सी, यू नो, आफ्टर, लाइक आई नो फॉर दिस कॉलेज, डॉक्टर BMM कॉलेज, दे डू अ लॉट ऑफ ट्रेनिंग ऑन द सॉफ्ट स्किल्स ऑल्सो. सो दैट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. लीडरशिप स्किल्स इज समथिंग दैट यू हैव टू गेट योर सेल्फ ट्रेन्ड इन इफ यू वॉन्ट टू सर्वाइव इन द कॉर्पोरेट वर्ल्ड. नाउ नेक्स्ट इज वी विल टॉक अबाउट करियर इन BCA. सी, कंपेयर टू BSc IT, BSc कंप्यूटर साइंस, दिस डिग्री, सुनाई यस, दिस डिग्री इज मोर प्रोडक्टिव, इट इज मोर फेवरेबल फॉर गेटिंग जॉब्स इन द कॉर्पोरेट वर्ल्ड. चाहिए BCA, या ना समवन हैज अनम्यूटेड. नीतू गुप्ता एंड इतिक्षा, इतिक्षा कैन यू प्लीज म्यूट? इफ यू हैव एनी डाउट प्लीज पुट इट इन द चैट बॉक्स. ओके, सो इफ यू कंपेयर BCA विद BSc IT एंड BSc कंप्यूटर साइंस, BCA इज मोर फेवरेबल फॉर गेटिंग अ जॉब इन द कॉर्पोरेट वर्ल्ड रादर देन द अदर टू डिग्रीज, बिकॉज कॉर्पोरेट्स में दे वॉन्ट एप्लीकेशन, राइट, पीपल हु आर रेडी टू वर्क ऑन देयर टेक्नोलॉजीज, राइट, सो दैट इज वाई दे आर मोर प्रेफर्ड. इट्स अ वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड कैलकुलेशन. ओके, so the employment opportunities which are available for BCA graduate are listed on the screen again, like web developer. Obviously, they are going to become programmers, software developers, cyber security experts, system specialists. They can also become, you know, network administrators, game designers, mobile application developers. In cyber security, they can enter into forensics, digital forensics, and a lot of other opportunities. They can also become UI UX developers क्योंकि डिजाइनिंग सीख रहे हैं. ब्लॉकचेन डेवलपर बन सकते हैं. UI UX की भी बहुत डिमांड है अभी. VFX की बहुत डिमांड है विद द एंटायर बॉलीवुड शिफ्टिंग टू VFX. देयर इज लॉट ऑफ क्रेजी डिमांड इन दैट फील्ड. ओके, सो एंड द सैलरी रेंजेस फॉर अ BCA ग्रेजुएट फ्रॉम समवेयर बिटवीन 3 लैक्स टू 6 लैक्स पर एनम फॉर अ BCA फ्रेशर. ओके, नाउ एलिजिबिलिटी ऑफ BCA. सी, अप टिल नाउ BCA वॉज नॉट ऑफर्ड इन मुंबई यूनिवर्सिटी, इट वॉज ऑफर्ड ओनली इन SNDT यूनिवर्सिटी. नाउ AICTE हैज टेकन अप BCA, उन लोगों ने ये साल से BCA को ले लिया है. तो अभी जो गाइडलाइंस शेयर हुई है कॉलेजेस में, उसके हिसाब से उनका एलिजिबिलिटी है कि 12th स्टैंडर्ड पास होना चाहिए और जो भी एफिलिएटिंग यूनिवर्सिटी है उसका जो एडमिशन पॉलिसी है वो फॉलो किया जाएगा. तो जैसे कि BMN कॉलेज इज अफिलियेटेड टू SNDT यूनिवर्सिटी, तो SNDT यूनिवर्सिटी की जो एडमिशन पॉलिसी होगी वो फॉलो की जाएगी एडमिशन के लिए. ओके, सो दिस इज द एलिजिबिलिटी. सो बेसिक एलिजिबिलिटी यही है कि 45% आपको एक तो होना चाहिए और 12th पास, कॉमर्स साइंस दोनों भी एलिजिबल होते हैं जनरली इन BCA. ओके, नाउ दिस इज द कंपैरिजन चार्ट ऑफ BCA, BSc IT एंड BSc कंप्यूटर साइंस एट वन गो. इफ यू वांट टू अंडरस्टैंड दीज 3 कोर्सेज, तो ये एक टेबल है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अगर आपको चाहिए. तो ये इससे एक वेरी क्लियर एंड क्रिस्प डिफरेंस दे देगा आपको. BCA इज मोर सुटेड फॉर स्टूडेंट्स हु वॉन्ट टू स्पेशलाइज इन सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, प्रोग्रामिंग एप्लीकेशन में अगर, या मोबाइल ऐप या वेब डेवलपमेंट इसमें अगर आपको, या इंटरनेट एप्लीकेशन डेवलपमेंट में अगर आपको इंटरेस्ट है, इसमें अगर आप प्रोफाइल बनाना चाहते हैं, देन BCA इज द बेस्ट ऑप्शन. BSc IT इज बेटर फॉर स्टूडेंट्स हु वॉन्ट टू परस्यू करियर इन नेटवर्किंग, सिस्टम एडमिनिस्ट्रेशन, डेटाबेस, नेट, ये सब, ये मैंने बताया आपको. और कंप्यूटर साइंस भी वही है कि जनरली मैंने ये देखा है ट्रेंड में कि कंप्यूटर साइंस वो लोग करते हैं जिनको फर्दर स्टडीज
पता है कि ये करना ही है, नो फर्दर स्टडीज जाना ही है, या एकेडमिक्स में उनको कुछ करना है, टीचिंग प्रोफाइल एंड ऑल दैट. उसमें जनरली मैंने देखा है बीएससी कंप्यूटर साइंस के लोग जाते हैं. सो यू प्लीज डू नॉट एक्सपेक्ट अ डिसेंट एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी राइट आफ्टर बीएससी कंप्यूटर साइंस, बिकॉज एप्लीकेशन नॉलेज का गैप रहता है वहां पे. ठीक है, सैलरी कंपेरिजन मैंने दे दिया है तीनों डिग्रीज का. 3 to 6 फॉर बीसीए, 2.5 to 4 फॉर बीएससी आईटी, एंड 2.2 फॉर कंप्यूटर साइंस. बीसीए फोकसेस मोर ऑन एप्लीकेशन, दिस इज मोर थ्योरी एंड फंडामेंटली कंसेप्चुअली स्ट्रॉन्ग करने के लिए बीएससी आईटी, बीएससी कॉम साइंस कोर्सेज हैं. ठीक है, सो थ्योरी एंड मोर इंक्लाइंड टुवर्ड्स हार्डवेयर, मोर इंक्लाइंड टुवर्ड्स नेटवर्किंग, दीज 2 डिग्रीज. बीसीए को कंपेरेटिवली लेस अमाउंट ऑफ ट्रेनिंग की जरूरत पड़ती है कंपेयर टू दी अदर डिग्रीज, बिकॉज दे आर रेडी. देर इज वेरी लिटिल, वो जो ट्रेनिंग उन लोग को लगती है, वो ट्रेनिंग अगर किसी कॉर्पोरेट में वो जाते हैं और अगर वो कोई एक नया टेक्नोलॉजी यूज कर रहे हैं जो उन्होंने करिकुलम में नहीं पढ़ा है, तो बस वो ट्रेनिंग उनको लगती है. तो कंपेरेटिवली बीसीए रिक्वायर्स लेस अमाउंट ऑफ ट्रेनिंग देन दी अदर 2 डिग्रीज, एंड इट्स मोर प्रोडक्टिव एंड मोर फेवरेबल फॉर गेटिंग जॉब्स रादर देन बीएससी आईटी एंड बीएससी कंप्यूटर साइंस, जिनको एकेडमिक्स में, रिसर्च में आगे जाना है, तो वो लोग ये 2 डिग्रीज दे सकते हैं. एक बात मैं बताना भूल गई, बीसीए में देर इज ऑल्सो सब्जेक्ट ऑफ रिसर्च मेथडोलॉजी. सो गवर्नमेंट इज सपोर्टिंग आरएनडी, तो जिनको आरएनडी में अपना करियर बनाना है उनके लिए रिसर्च मेथडोलॉजी सब्जेक्ट भी इनकॉर्पोरेट किया हुआ है सिलेबस में. सो यू नो, सो बेसिकली आफ्टर दिस आई वुड लाइक टू से दैट विद दिस डिग्री लॉट ऑफ डोर्स ऑफ अपॉर्चुनिटीज ओपन्स अप, लॉट ऑफ डोर्स ऑफ डोमेन्स ओपन्स अप फॉर यू. मतलब बहुत सारी अलग अलग प्रोफाइल्स आपके लिए अपॉर्चुनिटीज खुल जाती है. फिर आप डिसाइड करो आपको सबसे ज्यादा क्या पैशनेट आप उसके लिए हो, एंड देन यू कैन ऑप्ट फॉर दैट करियर. ओके, विद बीसीए. नाउ कमिंग टू द इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ द प्रेजेंटेशन, विच इज AICTE, द ऑल इंडिया काउंसिल फॉर टेक्निकल एजुकेशन. ये साल में आप लोग न्यूज पेपर्स देख रहे होंगे, यू नो दैट AICTE इज टेकिंग अप अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज, BBA, BCA, राइट? सो ये साल से BCA इज टेकन बाय AICTE. अभी तक मैं आपको थोड़ा सा हिस्ट्री बता देती हूँ BCA का. BCA वॉज नॉट ऑफर्ड इन मुंबई यूनिवर्सिटी, इट वॉज ऑफर्ड ओनली इन SNDT यूनिवर्सिटी. तो मुंबई में, मुंबई यूनिवर्सिटी की कोई भी कॉलेजेस को अगर AICTE ये साल से चालू करता है, तो मुंबई यूनिवर्सिटी की सारी कॉलेजेस अभी से स्टार्ट कर रही है. वेराज SNDT यूनिवर्सिटी के अफिलिएटेड कॉलेजेस ने बहुत टाइम पहले से शुरू कर दिया. जैसे कि ये कॉलेज है BMN कॉलेज, ये कॉलेज ने सबसे पहले स्टार्ट किया था BC. सो दे आर द मोस्ट एक्सपीरियंस्ड कॉलेज. सो वेन यू डिसाइड, जब आप एडमिशन फॉर्म भरोगे ना, तब ध्यान रख के भरना कि कौन से कॉलेजेस का प्रेफरेंस लिस्ट डालो आप. ध्यान से देखिएगा, क्योंकि मुंबई यूनिवर्सिटी की कॉलेजेस अभी स्टार्ट कर रही हैं BCA ये साल से. Whereas there are colleges like BMN, जिन्होंने they have 22 years of experience in this, okay? So now, अगर आप BCA करना चाहते हैं, कॉलेज सिलेक्शन तो बाद में आएगा, सबसे पहले आपको एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करनी पड़ेगी. ठीक है, क्योंकि AICTE ने ले लिया है, तो AICTE ने अभी बोला है कि BCA करना है तो BCA के लिए एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ेगा. एंट्रेंस एग्जाम से डरो मत, सिंपल होगा. ओके, इट्स नॉट गोइंग टू बी वेरी डिफिकल्ट. और मैं ये भी आई वुड लाइक टू पॉइंट आउट, सी बी एस सी आई टी एंड बी एस सी कंप्यूटर साइंस, सी देर आर आई थिंक अराउंड 186-185 कॉलेजेस इन मुंबई ऑफरिंग बी एस सी आई टी, जिसमें से मैक्सिमम अराउंड 115 कॉलेजेस आर प्राइवेट कॉलेजेस. नाउ प्राइवेट कॉलेजेस में फीस भी बहुत हाई हो जाती है, और उन कुछ कुछ कॉलेजेस एंट्रेंस एग्जाम भी लेते हैं, तो वो लोग तो JEE मेन्स और ये सारे एग्जाम्स लेते हैं. कुछ कॉलेज मेरिट बेस पर भी लेते हैं. सो देर आर वेरी फ्यू गवर्नमेंट कॉलेजेस विच आर लेफ्ट. लेकिन अगर आपको टॉप कॉलेजेस में लेना है, तो आप एंट्रेंस एग्जाम से डरना मत और भागो मत, बिकॉज कहीं पे भी जाओगे आपको वो करना ही पड़ेगा. ठीक है, सो BCA के लिए भी एंट्रेंस एग्जाम होगा. ये एंट्रेंस एग्जाम को रजिस्टर करने के लिए 11 अप्रैल, यानी कि 9, 10, 11, 3 दिन ही बचे हैं. 11 अप्रैल इज द लास्ट डेट टू रजिस्टर फॉर BCA एंट्रेंस एग्जाम. अगर आप इसके लिए रजिस्टर नहीं करते हैं, तो आप अपॉर्चुनिटी खो देंगे BCA करने की.
इसीलिए हमने ये वेबिनार इतने जल्दी रखा है, बिफोर 11th अप्रैल रखा है, सो दैट वी इन्फॉर्म यू दैट इफ यू वांट टू डू बीसीए यू हैव टू फिल अप एंड रजिस्टर योरसेल्फ फॉर द एंट्रेंस एग्जाम. ठीक है, अब वो रजिस्टर कहाँ करना है? यू हैव टू विजिट www.cetcell.mahaCET.org. मैंने वो लिंक दे रखी है स्क्रीन पर, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं. ठीक है, या अगर कोई चैट पे डाल सकता है तो जस्ट इफ यू कैन पुट दैट लिंक इन द चैट बॉक्स, नितिन सर या कोई भी. सो ये लिंक पर जाइए आप, वहां पे देर इज कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन. आई शो यू द स्क्रीनशॉट्स ऑफ द वेबसाइट. उधर जाके आपको न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन करना है. सी दिस इज द सो दिस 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 मच, जस्ट लुक एट दिस मच, दिस इज हाउ योर स्क्रीन विल लुक लाइक व्हेन यू गो टू दिस वेबसाइट www.cetcell.mahaCET.org. तो ये ऐसा दिखेगा. ठीक है, यहाँ पे आपको दिखेगा कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन, राइट साइड में मैंने हाईलाइट किया, देखो कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन 24-25, इस पे क्लिक करना है. जब आप इस पे क्लिक करेंगे, आपको ये जो नीचे स्क्रीन दिख रही है ऐसी स्क्रीन दिखेगी. यहाँ पे आप न्यू यूजर है ना, तो न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन करें. कहीं पे भी आप अटकते हो, एनी वेयर दैट यू गेट स्टक, यू डोंट अंडरस्टैंड, दे हैव गिवन द यूजर मैनुअल एंड ट्यूटोरियल वीडियो. नीचे देखो छोटा सा लिंक है, यू कैन रेफर टू द मैनुअल, यू कैन सी द ट्यूटोरियल एंड रजिस्टर फॉर द एंट्रेंस एग्जाम. ठीक है, अब ये जो एंट्रेंस एग्जाम है ना, ये एंट्रेंस एग्जाम की डेट्स आ चुकी है. एंट्रेंस एग्जाम होगा 27th से लेकर 29th मई 2024. ये 3 दिन में कभी भी एक बार आपका ये एग्जाम हो सकता है, ऑनलाइन होगा ये एंट्रेंस एग्जाम. तो आप रजिस्टर करो, MHCET वाले आपको ईमेल करेंगे, आपको सारा आपका एडमिट कार्ड वगैरह वो लोग ही प्रोवाइड करेंगे, और आप एंट्रेंस एग्जाम के लिए अपियर करो. ठीक है, अब एंट्रेंस एग्जाम के लिए पढ़ना पड़ेगा, कुछ तो सिलेबस होगा. तो द सिलेबस इज दिस फॉर BCA एंट्रेंस एग्जाम. दे हैव डिवाइडेड इट इंटू 3 सेक्शंस. पहला तो है इंग्लिश लैंग्वेज, फिर रीजनिंग है जिसमें वर्बल एंड अरिथमेटिक रीजनिंग होगा, और जो थर्ड कॉम्पोनेंट है वो उन लोगों ने दो में डिवाइड किया है. एक है GK विच इज जनरल नॉलेज एंड अवेयरनेस, एंड दी लास्ट द नेक्स्ट सेक्शन इज कंप्यूटर बेसिक्स. टोटल दे आर गोइंग टू आस्क यू 100 क्वेश्चंस, 90 मिनट्स का टेस्ट होगा, मतलब 1 मिनट भी पूरा नहीं है एक क्वेश्चन के लिए. और जो मीडियम होगा दैट विल बी इन इंग्लिश. ओके, देर आर नॉट गोइंग टू बी एनी नेगेटिव मार्किंग, नेगेटिव मार्किंग नहीं होंगे. 100 क्वेश्चंस होंगे. इंग्लिश का जो सेक्शन है दैट विल बी फॉर मतलब 40 क्वेश्चंस आएंगे, रीजनिंग 30 क्वेश्चंस, GK 15 क्वेश्चंस एंड कंप्यूटर बेसिक्स 15 क्वेश्चंस. तो ये आपका सिलेबस है टू क्लियर दी BCA एंट्रेंस एग्जाम. ठीक है, अभी आई एम श्योर यू ऑल मस्ट बी थिंकिंग कि दिस इज सो, आई मीन दिस इज सो क्विक एंड मतलब बहुत कम टाइम है हमारे पास में टू क्लियर द एंट्रेंस एग्जाम, यू नो, टू प्रिपेयर एंड क्लियर द एंट्रेंस एग्जाम. सो डोंट यू वरी, इट्स नॉट गोइंग टू बी, इट्स नॉट वेरी वेरी डिफिकल्ट. सो दिस कॉलेज BEMN इज स्टार्टिंग विद अ क्रैश कोर्स ऑन BCA. तो अभी ये जो सिलेबस आपने देखा ना, इंग्लिश, रीजनिंग, GK, कंप्यूटर बेसिक्स, ये सारे सिलेबस ये लोग कवर करने वाले हैं. दे आर गोइंग टू टीच, दे आर कमिंग अप विद अ क्रैश कोर्स जो 20 आवर्स का होगा कॉलेज में. मतलब दे विल, आई थिंक दे विल कंबाइन ऑफलाइन ऑनलाइन वट एवर, एंड इट विल हैपन समवेयर इन द लास्ट वीक ऑफ अप्रैल, सो दैट यू गेट इनफ टाइम टू यू नो प्रैक्टिस एंड देन अपियर फॉर योर एग्जाम. बट इफ यू वॉन्ट टू डू BCA यू हैव टू अपियर फॉर दिस एंट्रेंस एग्जाम. बट एंट्रेंस एग्जाम में यही बोलूंगी, भागो मत, क्योंकि अगर आप BSc IT भी एक अच्छे कॉलेज से करना चाहते हो तो भी आपको एंट्रेंस एग्जाम तो मतलब यू हैव टू, सो बी प्रिपेयर. ओके, नाउ द चॉइस ऑफ द कॉलेज कि कौन से कॉलेज से आपको करना है. एक बार आपने 11th अप्रैल लास्ट डेट है रजिस्टर करना है MHCET में एंट्रेंस एग्जाम के लिए. एक बार आपने रजिस्टर कर लिया, फिर आप क्रैश कोर्स कर लो, उसके बाद आप ऑनलाइन एग्जाम दे दो, मतलब एंट्रेंस एग्जाम दे दो, फिर आप एडमिशन फॉर्म भरोगे. एडमिशन फॉर्म में आपको कॉलेजेस की लिस्टिंग करनी है, मतलब आप कौन से कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, वो प्रेफरेंस आपको पूछा जाएगा. तो वहां पे आपको कॉलेज का नाम डालना है इन द एडमिशन फॉर्म. या सो दिस वॉज अबाउट
about the three courses, the comparison, giving you exact details. If you have any questions, you can ask the question, put it in the chat box, and I'll try and answer. Miss Neetu, is it okay if they unmute and also ask? Yeah, I have no problem. Okay, so if anyone would like to ask any questions, you may unmute yourself. Few colleges offering BCA. Now see, like I told you that AICT is taking up BCA. So Mumbai University ki kuch colleges hai jo BCA mein BCA chalu karengi. वो लिस्ट अभी तक डिस्क्लोज नहीं हुई है कि कौन सी कॉलेजेस, बट देर आर कॉलेजेस, जैसे डॉक्टर बीएमएन कॉलेज इज ऑफरिंग बीसीए, ओके, द मोस्ट एक्सपीरियंस कॉलेज, आई थिंक देर इज खालसा कॉलेज ऑल्सो दैट इज स्टार्टिंग बीसीए. सो द लिस्ट, बिकॉज एआईसीटी ने बोला है ये साल हमको मार्च में, फेब में आया है सब कॉलेजेस के पास में दैट यू हैव टू रजिस्टर नाउ एंड under AICT. So people are filling up, the colleges are filling up the forms, and so the final list of all the BCA colleges is not available right now. So you will get, dheere dheere hamare touch mein raho, we will definitely, ye college ke touch mein rehna, we will definitely help you. नो, इट विल बी ऑब्वियसली 45% तो मिनिमम क्राइटेरिया होगा ही. लाइक आई सेड, AICTE इज टेकन द बीसीए, सो दे हैव गिवन द गाइडलाइंस विच इज नॉट वेरी वेरी डिटेल्ड पर्टेनिंग टू एलिजिबिलिटी एंड ऑल ऑफ दैट, फीस एंड ऑल दैट. थोड़ा बहुत फीस भी इधर उधर होगा, थोड़ा बहुत एलिजिबिलिटी भी यहाँ वहाँ मतलब हो सकता है, क्योंकि AICTE देखो जनरली जो ऑल द कोर्सेज जो ऑफर करता है AICTE, उनका जो एंट्रेंस एग्जाम का एलिजिबिलिटी रहता है वो 45% मिनिमम तो रहता ही. द कंफ्यूजन इज बीएमएन कॉलेज यूज टू टेक आर्ट्स स्टूडेंट्स ऑल्सो, नॉन मैथ स्टूडेंट्स ऑल्सो फॉर बीसीए. नाउ इफ दैट विल कंटिन्यू और इट विल चेंज, दैट इज अ क्वेश्चन मार्क, एंड दैट विल कीप यू अपडेटेड. ओके, सो बोर्ड एग्जाम्स परसेंटेज डेफिनेटली इज गोइंग टू बी कंसिडर्ड. ओके, एंड या MHCET में मैथ्स आपका सब्जेक्ट होना चाहिए फॉर द एंट्रेंस एग्जाम. यस सर. एक्चुअली दिस ये साल से जो भी एंट्रेंस एग्जाम पर उन्होंने डिसाइड किया है कि 50% सीईटी का मार्क्स लेंगे और 50% बोर्ड का मार्क्स लेंगे. ऐसे बीसीए में अभी तक कुछ गाइडलाइंस नहीं आया है, वो कि अभी इन्होंने ये सब चालू है और थोड़े दिन में मिल जाएगा ये भी, कि वो कैसे कैलकुलेट करने वाले कुछ अभी तक बताया नहीं उन्होंने. होप कि मिलेगा जल्दी, क्योंकि बाकी सीटी एग्जाम में उन्होंने क्लियरली क्लियर कट बताया कि 50% बोर्ड का लेंगे, 50% सीटी का लेंगे. अब तक बीसीए का भी तो कुछ ऐसा गाइडलाइंस आया नहीं, वो जल्दी आएगा. यस, जैसे आएगा आपको बताएंगे हम. यस, सो लाइक आई सेड, यू ऑल प्लीज बी इन टच विद द फैकल्टीज, दे विल डेफिनेटली हेल्प यू. ट्यूशन फीस फॉर बीसीए एंड बीएमएन कॉलेज इज समवेयर अराउंड 42-43,000 फॉर अ ईयर, दैट इज द फीस फॉर बीसीए, एंड आई थिंक इट्स द लोएस्ट. बट नाउ बिकॉज ऑफ AICTE वो थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है, सो बी प्रिपेयर्ड फॉर दैट. सी, और हमारी कॉलेज में बहुत से फ्रीशिप्स होते हैं बच्चों को, बहुत से कंपनी का फ्रीशिप देते हैं, कॉलेज खुद फ्रीशिप देता है, इंडिया बुल का फ्रीशिप्स है, ऐसे गवर्नमेंट के फ्रीशिप्स हैं, वो सब गाइड करते हैं बच्चों को हम लोग. अगर कोई बच्चों का फीस का प्रॉब्लम है तो वो भी कॉलेज हेल्प करता है उनको. अगर बच्चा रेगुलर है, जेन्यून है, नीडी है, तो डेफिनेटली कॉलेज उनको हेल्प करता है, उनको रास्ता बताता है कि कैसे फ्रीशिप मिलेगा उसको. और जहां तक कि फीस की बात है ना, जैसे अगर आप देखो कोई भी कोर्स अगर आप करो तो वो एक टॉप कॉलेजेस से करो तो फर्क पड़ता है, राइट? टॉप कॉलेजेस जो है वो प्राइवेट कॉलेजेस है, जैसे जेवियर्स है, NMIMS है, यू नो ऑल दीज, जय हिंद एंड ऑल, उनकी फीस इज हाई, इट्स ऑन द हायर साइड. सो फॉर BSc IT एंड BSc कंप्यूटर साइंस ऑल्सो, सो वेन यू टेक अ डिसीशन
टेक अ वेरी इन्फॉर्म डिसीजन, देखो पूरा अच्छी तरीके से क्या क्या बेनिफिट्स दे रहे हैं कॉलेज आपको, और फिर आप डिसीशन लो. जैसे कि सर ने बताया यहाँ पे फ्री शिप्स मिलते हैं और इट्स लाइक अ बिग हेल्प फाइनेंशियली, इट इज अ वेरी बिग हेल्प टू द स्टूडेंट इफ दे आर गिवन फ्री शिप, तो राइट. करंटली गवर्नमेंट ने बीसीए को लिया है क्योंकि इसका इतना डिमांड हो रहा है, बहुत से ज्यादा प्लेसमेंट हो रहा है, इसलिए बीएससी आईटी को, बीएससी कंप्यूटर साइंस को गवर्नमेंट ने नहीं बोला है. ये एक्ट है, उन्होंने पास किया है पार्लियामेंट में कि बीसीए को एआईसीटी में, एआईसीटी वही कॉलेज को हैंडल करता है जैसे इंजीनियरिंग कॉलेज, तो एक अभी एआईसीटी अभी बीसीए को भी हैंडल कर रहा है, मतलब इसको इंजीनियरिंग का दर्जा मिलने वाला है. जो इंजीनियरिंग को, एआईसीटी इंजीनियरिंग को हैंडल कर रहा है, अभी एआईसीटी बीसीए को भी हैंडल करेगा. ओके, तो इंजीनियरिंग का लेवल का दर्जा मिल रहा है. कल मैं एक सेमिनार में था, कल एक करियर काउंसिलिंग के सेमिनार में मुझे बुलाया गया था कच्ची समाज के, तो वहां पे गया तो सब मुझे वही बोल रहे थे कि बीसीए को भी इंजीनियरिंग का ये मिलेगा. तो मतलब आप कंपेयर करेंगे बीएससी आईटी, बीसीए और बीएससी कंप्यूटर साइंस को, तो बीसीए का डिमांड इंजीनियरिंग लेवल का होने वाला है. जो बच्चे इंजीनियरिंग करके होता है उसी तरह बीसीए का भी वही डिमांड होने वाला है. हाँ, तो उसका मतलब नेचुरली बीएससी आईटी और बीएससी कंप्यूटर से ऊपर ही हो गया अभी बीसीए, क्योंकि एआईसीटी ने ले लिया है. एआईसीटी ऐसे कोर्सेज को लेता है जो डिमांड है, जो ज्यादा डिमांड होते हैं, जो बहुत जन अप्लाई कर रहे हैं और देख रहे हैं कि इसको और अच्छा कर सकते हैं, ऐसे कोर्सेज को, और कंपनी भी, इंडस्ट्रीज भी बीसीए को डिमांड कर रहे हैं, इसके लिए उन्होंने, एआईसीटी ने बीसीए को अपने अंडर में लिया है ताकि इसको और इम्प्रूव करें, कर पाए. Yes, very rightly pointed out. Or maybe I would like to add, sir, that even in the corporates now, AICT, because AICT ne le liya BCA, they would prefer BCA because it is because of AICT approval. और इतना पावरफुल है कोर्स कि लास्ट ईयर में आपको 4-5 महीने पहले आपको जॉब लेटर मिल जाता है प्लेसमेंट. देखो ऐसा ग्रेजुएशन, बहुत से जन को क्या होता है कि ग्रेजुएशन के बाद आपको डिग्री मिलती है, डिग्री मिलता है, ऐसा नहीं है. ये डिग्री आपको बाद में मिलेगी, आपको प्लेसमेंट का लेटर पहले मिल जाएगा. पावरफुल कोर्स है. होम साइंस स्टूडेंट, आई गॉट अ डायरेक्ट मैसेज, कैन अ होम साइंस स्टूडेंट गिव सीईटी एग्जाम? सी होम मैथ्स मेरे ख्याल से कम, लाइक आई सेड, एआईसीटी ने अभी तक पूरा गाइडलाइंस ठीक से दिया नहीं है एलिजिबिलिटी का. तो अगर मैथ्स कंपलसरी करते हैं तो आपके, अगर मैथ्स है सब्जेक्ट तो आप दे सकते हैं सीटी, मतलब. मुझे लगता है कि एआईसीटी ने ऐसा बोला है कि जो एलिजिबिलिटी यूनिवर्सिटी फॉलो करेगा वही वो भी फॉलो करेंगे. तो हमारी यूनिवर्सिटी में वही एलिजिबिलिटी है कि कोई भी स्ट्रीम का बच्चा ज्वाइन कर सकता है, इवन आर्ट्स कॉमर्स ज्वाइन कर सकता है. अभी फिलहाल तो ये सब नेक्स्ट ईयर ज्वाइन कर सकते हैं क्योंकि उन्होंने वही दिया है, रिक्वायरमेंट ऑफ मैथ्स. सेम दिया है. अच्छा, कट ऑफ क्या होगा? कट ऑफ अभी तो नहीं मालूम पड़ेगा, इसे बच्चे एग्जाम हो जाएगा, फिर बाद में जब आप फॉर्म फिलअप करेंगे तो बच्चे अपने अपने कॉलेज का प्रेफरेंस देंगे. वो डिपेंड्स ऑन द कॉलेज में कितने एंट्रेंस मिले, वो कट ऑफ डिसाइड होगा, वो अभी डिसाइड नहीं होगा कट ऑफ. ये पहली बार कर रहे हैं तो हमको भी पता नहीं कि क्या कट ऑफ होगा. ओके, तो ये कट ऑफ तभी डिसाइड होगा कि कितने बच्चे कौन से कॉलेज में अप्लाई कर रहे हैं, अलग अलग कट ऑफ होगा. पर ये सब कट ऑफ वगैरह थोड़ा बाद में आएगा. अभी फिलहाल आप लोग बीसीए का वो रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरो, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. वो उसका लास्ट डेट इज 11, डोंट मिस दैट. वो मिस कर गए तो आप लोग बीसीए नहीं कर पाओगे फिर. और पूरा आप ग्रुप में टच रहो, जो भी प्रॉब्लम है ग्रुप में डालो, कोई ना कोई, देयर आर 11 12 टीचर्स एक्सपर्ट्स, आपको जरूर जवाब देंगे. उनको क्या है, क्या कंफ्यूजन है, कुछ भी लगता है आपको ग्रुप में डालो, तो ग्रुप में आपको हेल्प करेंगे. और बाकी आपके कोई फ्रेंड्स हैं जो तुम्हारे कॉलेज के, कोई रेफरेंस है, कोई तुम्हारे टीचर्स हैं जिनको कॉल कर सकते हैं हम लोग, उनके नंबर बताओ हमको ग्रुप में बताओ. तो जो भी तुम्हारे दूसरे कॉलेज से, तुम लोग जैसे ऐसे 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 डब्ल्यू से, बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो दूसरे दूसरे कॉलेज से हैं, जो तुम्हारे टीचर्स हैं उनका नंबर आप देंगे तो हम उनको भी बताएंगे ताकि वो बच्चों को भी बेनिफिट मिले इसका. एक बार ये छूट जाएगा 11 तारीख, फिर बाद में आप रजिस्टर नहीं कर पाएंगे तो बच्चा बीसीए नहीं कर पाएंगे. बहुत से बच्चे हैं जिनको बीसीए में इंटरेस्टेड है तो उनको पहुंच नहीं रहा है. तो अब अपने ग्रुप, कोई है अपने फ्रेंड्स को बताओ, एक ग्रुप में ज्वाइन कराओ उनको, ग्रुप का लिंक भेजो उनको. तुम्हारे टीचर्स कोई है जिससे हम बात कर सकते हो, ग्रुप में डालो टीचर्स का नाम, हम उनसे बात करेंगे डायरेक्टली. राइट, एनी अदर क्वेश्चन? गर्ल्स ये पहली बार है, ये पहला ऑप्शन है, मुझे लगता है बहुत से बच्चों को आराम से मिल जाएगा. नेक्स्ट ईयर 1 साल के बाद सबको मालूम पड़ जाएगा और बाद में एडमिशन टफ होने वाला है 1 साल के बाद. क्लियर? अभी गवर्नमेंट ने भी लास्ट मोमेंट पे बताया हमको भी, जनवरी में कुछ गवर्नमेंट ने भी स्टार्ट किया है, बहुत बच्चों को पता नहीं है,
उसके लिए हम लोग बता रहे हैं। नेक्स्ट ईयर एक साल के बाद तो ये सबको मालूम पड़ जाएगा और एडमिशन इंजीनियरिंग इलेवन का एडमिशन जैसे हो जाएगा, एडमिशन मिलना मुश्किल हो जाएगा। यस, डाउट एनी अदरवाइज, अदर क्वेश्चन? अरे जो भी सेशन का आज का रिकॉर्डिंग किया है हमने आप पे शेयर करेंगे, वेबसाइट पे भी डालेंगे हम लोग, गूगल क्लासरूम में भी इसका लिंक शेयर करेंगे, आपके कोई फेसबुक फ्रेंड्स है उनको दे सकते हैं आप इसका। फेसबुक पे डाल देंगे सर, तो फेसबुक की लिंक वी कैन सेंड। सब ग्रुप पे भी डालेंगे लिंक ताकि आप लोग शेयर करें, आपके जो भी फ्रेंड्स हैं आपका कॉलेज में बहुत से फ्रेंड्स होंगे उनको सबको सर्च करो, आपका ग्रुप होगा उधर डालो ऐसा कि किसी को बीसीए एडमिशन चाहिए तो ग्रुप ज्वाइन करने के लिए बोलिए। Why sir is saying this is because there's a lot of confusion for BCA, and if someone who really wants to do and deserving should not miss out on the opportunity. So that is why please share this with others so that people can take the benefit of it. क्योंकि सब लोगों को अभी नहीं पता होगा कि AICT ने लिया है BCA, तो उसके वजह से काफी changes हुए हैं policies में. Any other question? Otherwise. Yeah, I think there are no further questions. So, thank you very much, everyone. सुनो, यही मकसद है हमारा कि ज्यादा से ज्यादा बच्चों को मालूम पड़े। गवर्नमेंट ने भी लास्ट मोमेंट पे डिसाइड किया तो बहुत बच्चों को पता नहीं है। हमारा मेन एम है कि ज्यादा से ज्यादा बच्चों को मालूम पड़े। अगले साल डेफिनेटली सबको मालूम पड़ेगा, ये साल ज्यादा से ज्यादा बच्चों को मालूम पड़े जो बेनिफिट ले, ये हमारा मेन मकसद था, इसके लिए हम ये कर रहे हैं। नीतू, यू कैन वाइंड अप। Yeah, if there are no further questions, we can wind up. थैंक यू स्टूडेंट्स कि जो भी इंटरेस्ट है उन्होंने ज्वाइन किया, थैंक्स अ लॉट। ओके, देयर इज वन मोर, आई हैव डन माय एचएससी फ्रॉम एचएमएन होम साइंस, कैन आई गिव सीईटी? यस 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 यू कैन गिव द सीईटी एग्जाम, रजिस्टर कर लो अल्फिया, एंड कुछ भी प्रॉब्लम कहीं पे भी आती है आप लोग ग्रुप में पूछ सकते हैं। और बीएमएन कॉलेज एक क्रैश कोर्स भी दे रहा है तुम लोगों को बताया गया कि कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं, क्या सिलेबस है, अब देखो ज्वाइन करो। आई होप द सेशन वॉज इन्फॉर्मेटिव, थैंक यू वेरी मच एवरी वन फॉर पेशेंट लिसनिंग, थैंक यू नीतू थैंक फॉर यू, डिटेल इन्फॉर्मेशन अबाउट बीसीए, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू विनीता मैम फॉर एंकरिंग। ओके, बीएससी कंप्यूटर साइंस वी हैव टू गिव सीईटी? नो नो नो, for bsc see for bsc computer science you don't have to give cet exam, but you will have to select which college you want to do, and wo college ka kuch colleges ka entrance exam hai, okay, aur wo log jee main cuet aise entrance exams mht cet ye scores dekhte hain, lagta hai unka central admission hai, sab mumbai university ko apply karenge, mumbai university unko college allot kare sir, ye main private colleges ki baat kar rahi hu, गवर्नमेंट कॉलेजेस की नहीं, देर आर हार्डली एनी गवर्नमेंट कॉलेजेस हु आर देयर फॉर बीएससी कंप्यूटर साइंस, मेजॉरिटी आर प्राइवेट, एंड प्राइवेट में फीस हाई है, दो दे आर इन द टॉप बट द फीस इज ऑल्सो हाई, एंड दे सम ऑफ द कॉलेजेस ऑल्सो टेक एंट्रेंस इन टू कंसिडरेशन अलॉन्ग विथ मेरिट, ओके, क्या सो Neetu, we share the names. I think the doubt is solved. But you, Neetu, I think you should think over it before going for computer science. Think over it. All right. Can we end the session, girls? People who have joined. I hope the doubts are cleared. Even if you have further doubts, you can put it on the group. Okay. All right. No doubts. Thank you very much. So, Milina, over to you. I'm done. Thank you so much, Neetu, for a wonderful session. I'm sure if there are more doubts, we will have them on the group, and the teachers will be more than willing to answer your queries. So please feel free to be on the group and invite your friends if you have
anyone who would like to join BCA. Yeah. Thank you so much again, Ms. Neetu and Khan sir, for answering all the queries. Good day, everyone. Thank you. Bye.